ब्लू पेल फेलो DNA मेल रिंग नंबर 27। अगर आप नीचे से देखें तो फुल डार्क कलर में है। और उसके साथ एक ग्रीन ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू स्प्लिट पेल फेलो DNA फीमेल रिंग नंबर YNB 605। इस जोड़े में से आपके पास ग्रीन पेल फेलो भी आएगा, ब्लू पेल फेलो भी आएगा। जो मेल्स होंगे वो स्प्लिट ऑफ लाइन होंगे। वेरी गुड पेयर इंडीड। विजुअल्स ऑफ लाइन स्प्लिट। ये दोनों बर्ड्स कन्फर्म स्प्लिट पेल फेलो हैं, गौर से सुनना। वायलेट फिशरी DNA मेल स्प्लिट पेल फेलो रिंग नंबर BVA 256। और उसके साथ ये डार्क ग्रीन ऑफ लाइन स्प्लिट पेल फेलो पॉसिबल स्प्लिट ब्लू रिंग नंबर 614। दोनों बर्ड्स आउट क्लास लाइन के। वेरी वेरी बाल्ड फिशरी स्प्लिट पेल फेलो पॉसिबल स्प्लिट ऑफ लाइन DNA मेल रिंग नंबर NS 126। और उसके साथ ये ब्लू मिस्टी स्प्लिट पेल फेलो DNA फीमेल रिंग नंबर 19। ये फीमेल भी मेरे घर की ही है, क्योंकि इसका जो ब्रीडर पेयर है वो मेरी तरफ से गया हुआ है पार्टनर के पास। तो ये दोनों समझ लो मेरे ही बर्ड्स हैं। ग्रीन पाइड ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू स्प्लिट पेल फेलो DNA मेल रिंग नंबर YNB 608। दोबारा सुने, ग्रीन पाइड ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू स्प्लिट पेल फेलो। ब्लू मिस्टी यूविंग रिंग नंबर 117। और उसके साथ पा ब्लू फिशरी रिंग नंबर 145। मेल फीमेल DNA के साथ है। ब्यूटीफुल पे। इसमें से आपके पास मिस्टी ब्लूज भी आएंगे, पा ब्लू मिस्टीज भी आएंगे, पा ब्लू मिस्टी यूविंग भी आएंगे। वेरी गुड क्वालिटी बर्ड। ग्रीन यूविंग स्प्लिट ब्लू DNA मेल रिंग नंबर 18। पा ब्लू फिशरी DNA फीमेल रिंग नंबर 20। दोनों बर्ड्स की उम्र 4 या 5 महीने के दरमियान है। वायलेट यूविंग फिशरी DNA मेल रिंग नंबर 119। और उसके साथ ये ग्रीन फिशर स्प्लिट ब्लू 1 ब्लू 2 रिंग नंबर NS 682। वायलेट यूविंग फिशरी DNA मेल रिंग नंबर 119। और उसके साथ ये ग्रीन फिशर स्प्लिट ब्लू 1 ब्लू 2 रिंग नंबर NS 682। ग्रीन फिशर स्प्लिट ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू पॉसिबल स्प्लिट पेल फेलो रिंग नंबर L मकतब 4। इसकी उम्र 4-5 महीने का। DNA मेल। DD पा ब्लू स्प्लिट इनो DNA फीमेल रिंग नंबर 107।